Hey guys, I'm in Singapore now, and I am with one of my friend, Omar. Omar. Yeah. And he's from South Africa. Yeah. And living in Saudi Arabia. Yeah, living in Saudi Arabia, and I met him in the hostel where I am living. Yeah. And और अभी हम जा रहे हैं एक इंडियन रेस्टोरेंट में. भाई को बिरयानी खानी है. इनको बिरयानी बहुत पसंद है, इंडियन बिरयानी. और ये इंडिया में रह चुके हैं काफ़ी टाइम तक. इंडिया में इन्होंने स्टडी भी करी है कर्नाटका में. बंगलोर कॉलेज. हाँ सॉरी, बंगलोर सिटी. या बंगलोर सिटी. हाँ कर्नाटका. कर्नाटका. और अभी मैं इनको अभी एक इंडियन रेस्टोरेंट पे लेके जाऊंगा जहाँ ये बिरयानी खा सकते हैं. मैं तो लंच कर चुका हूँ. मैंने 2 बजे के आसपास लंच किया था और उसी रेस्टोरेंट पे किया था, इंडियन रेस्टोरेंट पे ही. और उस टाइम वो बंद हो गया था और अभी 5:30 बजे खुलता है. तो मैं भाई को दिखा दूँगा ताकि ये खा लेगा. और मेरे को कुछ कोरियन प्रोडक्ट ख़रीदना है तो मैं भी देख लूँगा अगर कोई कोरियन स्टोर मिला तो मुझे. आई मिस इंडियन फूड लॉन्ग लॉन्ग टाइम. How was the taste in Philippines? Not that much. Not that much? The Indian food, that's good there. People doesn't know about the food. There is no sauce, nothing is there, nothing coming. Yeah, no tomato sauce. No tomato sauce, yeah. Indian tomato sauce and curry is there, everything. Yeah. This biryani, no one can do that, only the Indian people. Hyderabad biryani. Hyderabad is like Hyderabad biryani. Famous for many other things too. Exactly. Aur ye aa gaya Indian restaurant that you can see. This is MTR vegetarian restaurant. This is vegetarian. And Anisha, they have biryani. Chicken biryani. No, I think you can't have chicken biryani there. Why? There was, because it's vegetarian restaurant. There is I saw somewhere else too special for biryani. Wait, let me check. Where it was? Indian. Cool. So clean, nice. Huh? Huh? So clean. Yeah, so clean. And rules are very rules nice are, here. Yeah, also. Huh? There is a rule, so yeah. Hmm. Good. Look. What are you doing? Playing. Where is that? This is Indian Saga. But it's not biryani. Is it the last year? Biryani. Yeah. I saw somewhere, maybe there or maybe that side, I don't know. I forgot. Maybe we should ask someone. This is a Indian shop. Let's go there and ask them. और यहाँ से मैंने अभी ट्रैवल अडेप्टर खरीदा था. ये भी इंडियन शॉप है. यहाँ से आप ग्रोसरी वगैरह ख़रीद सकते हैं, काफ़ी सारा इंडियन सामान. शायद ये साउथ इंडियन पीपल हैं जिनका ये स्टोर है. दिस इज अभी हम यहाँ पूछेंगे एक बार कहाँ पे बिरयानी खा सकते हैं, नॉन वेज बिरयानी. तो भाई के लिए, क्योंकि मैं तो खाता नहीं हूँ नॉन वेज.
Where can I find the Indian restaurant? Indian biryani. The person you go down. Okay. Straight. There is an empty. Non-veg, right? Non-veg, you need to go inside. Inside, down. Okay, thank you. Okay, thank you. Maybe straight. I forgot where it is. Okay, just go walk this way. Let's see them. So many tattoos in this photo. The woman was shocked when he got the camera. Yeah. She was like, why he's shooting? I'm in our life. Uh-huh. The weather is also not so hot here, I think. Is it? Yeah, more than Philippines. Yeah, more than Philippines. But how about Africa? Africa is hot, man. So hot? Hotter than India? Yeah, of course. Really? Bangalore, we have a good weather. When I was in Bangalore, it was raining like 4 months. Raining. Like, nice weather, cold. How was the hottest weather in Bangalore? How much you ever? Well, it's more than 35 degrees. 35 degrees? Yeah, 35 degrees. The most, I think. Very hot. But in hot. North India, at our place, it sometimes it goes to 40 and 41. Minus? You mean? Or? No, plus, like hot weather, hot, like hot in summer. Okay. Not minus. It never goes in minus my place. It's always stay like at 5 degrees. I thought that you said that in Kashmir. No, not Kashmir. Uh-huh. My state is Haryana. I am from Haryana. Haryana? Hmm. North, huh? Yeah, north. You told me that it's cold place. Very not, cold, yeah? No. It's like we have winter and summer both. Okay. But not always winter. Hmm. My feet hurts. Mm-hmm. Your feet? You need to stop and eat. Huh? I have to stop and eat. Mm. Okay. You will not have your life. Who does not have it? Huh? I didn't come around. Yeah. But we are tourists. Yeah, we wanna capture things. Yeah, of course. Hmm. No, never mind then. ABC, Nasik. भाई को भूख लगी है बहुत तगड़े वाली और मेरे को प्यास लगी हुई है. मैं थोड़ा पानी पीऊँगा. देखते हैं एक बार. बाकी रोड बहुत क्लीन है. सब कुछ बहुत अच्छा है यहाँ पर घूमने के लिए. और वेस्टर्न यूनियन
We need to go straight. Okay. Did you hear that? People said if you eat. और हमने ढूंढ लिया भाई के लिए रेस्टोरेंट जहाँ पर ये बिरयानी खा सकते हैं. और आसिफ बिरयानी. हाँ, आसिफ बिरयानी. मुस्तफा. सो मुस्तफा बिल्डिंग. सो देयर इज टू चॉइस हियर. हाँ, या दो चॉइस हैं. आप यहाँ खा सकते हैं या यहाँ पे खा सकते हैं, अगर आपको कोई भी नॉन वेजिटेरियन चीज़ें खानी है तो. ओके, यू कैन चूज. मे बी दिस विल बी एक्सपेंसिव एंड दिस विल बी नॉर्मल आई थिंक. You can sit down. मैं कुछ नहीं खाने वाला हूँ क्योंकि हम सिर्फ भाई के लिए आए हैं. अभी अभी मिले हैं थोड़ी देर पहले, शायद घूमने के लिए ठीक है, ज़्यादा जान पहचान की भी ज़रूरत नहीं है. और ओके, अभी भाई को खाने देते हैं. A few moments later. Okay, let's go. This side. So. Yeah. Yeah. You can stand somewhere and. तो भाई ने अभी बिरयानी खाई है. अभी पूछते हैं भाई से कैसी लगी भाई को. So. How was the biryani? It was good. That's good? Yeah, of course. I miss it. You miss it? Yeah. There's no biryani in Philippines. Even though there's biryani, but not tasty like. More tasty like Indian food. Indian food, yeah. Or Indian made. Some Filipino was like, Filipino don't like Indian food. Even my girlfriend, she... So, yehi hai Little India. Main abhi Little India ke andar hi hun. Aur अभी हम शायद वापस जा रहे हैं रूम की तरफ. तो उसके बाद मैं थोड़ी देर बाद फिर निकलूँगा, कुछ पार्ट आपको फिर दिखाऊँगा. मैं अभी यहाँ पर आपको सारे इंडियन ही मिलेंगे, सब कुछ इंडियन है यहाँ पर. लगभग होटल वगैरह जितने भी हैं सब जगह एडवर्टीजमेंट जो है वो भी सारी इंडियन है. और मतलब लगभग सारा जो है इंडियन कल्चर है इस साइड. यहाँ पर मंदिर भी हैं, दिखाऊंगा. बिल्कुल हमारे जो हॉस्टल है उसके बिल्कुल नज़दीक ही है, मतलब कि दो चार स्टेप दूरी ही है बस, ज़्यादा दूर नहीं है. और ये भाई भी ग्राफिक डिज़ाइनर है सऊदी अरबिया में, मेरी तरह. मैं इंडिया में डिज़ाइनर हूँ, टेक्सटाइल डिज़ाइनर, और ये ग्राफिक डिज़ाइनर है सऊदी अरबिया में. We have to make communication here with the artist. If we make it, maybe we can find more work. More. Yeah, after that, we work together. They are a co-writer, they are a designer, there is a photographer. So we all work together. और भाई कह रहे हैं कि हमें यहाँ पर और भी सारे जो है आर्टिस्ट वगैरह ढूंढने चाहिए, आर्टिस्ट टाइप के लोग.
ताकि हम अपने काम को एक्सपेंड कर सकें और वी केम फ्रॉम दिस साइड देन ओके तो हम अभी चेक कर रहे हैं यहाँ पर क्या क्या है और यहाँ पे SBI की ब्रांच भी है SBI सिंगापुर देखिए ये देखिए ये रहा सिंगापुर में SBI और हम अभी वहाँ खड़े थे तो अभी बीच में फ़ोन आ गया था एक काम से तो इसके बिल्कुल सामने ही यहाँ पर अपना पंजाबी रेस्टोरेंट है यहाँ पर आप पंजाबी ट्रेडिशन फूड ट्राई कर सकते हैं और वहाँ हम खड़े थे तो ये देखिए हॉलीडे इन सिंगापुर लिटिल इंडिया ये कोई रिजॉर्ट है आई थिंक और क्या होटल है शायद पता नहीं क्या है तो अभी हम थोड़ा आगे चलते हैं टाइम काफ़ी हो गया है अगर आप थोड़ा बहुत भी कवर कर लेंगे तो कल बाकी का देख लूँगा उसके बाद मेरी फ़्लाइट है दोबारा इंडिया 26 तारीख को अर्ली मॉर्निंग तो मेरे पास आज का दिन था बस और मैं ज़्यादा घूम नहीं पाया हूँ आज का दिन बस ऐसे ही चला गया आज का दिन है और कल पूरा दिन आज मैं सिंगापुर आ गया था सुबह 2 बजे के आसपास तो उसके बाद मेरे को काफ़ी देर एयरपोर्ट पे वेट करना पड़ा क्योंकि मेरे को कार्ड ख़रीदना था मेट्रो कार्ड उसके लिए उसके बाद मैं वहाँ से एक्सपो गया और वहाँ से मैंने 7-Eleven से सिम कार्ड ख़रीदा था $12 में ठीक ठाक था एयरपोर्ट पे जो है $50 में मिल रहा था सिम कार्ड तो मैंने 7-Eleven से ले लिया बाहर से सेवन एलेवन में थोड़ा चीप है सस्ता है एज़ कम्पेयर टू सिंगापुर एयरपोर्ट तो मैं यही रेकमेंड करूँगा आपको कि बाहर से ही ख़रीदें 7-Eleven से सिम कार्ड अगर आपने ख़रीदना है 2-3 दिन के लिए तो क्यों इतना पैसा वेस्ट करना $50 बहुत होते हैं और लेट्स गो शो यू द स्ट्रीट Little India Town. Chinese shops, I think. There is Chinese shops. Is it Chinese or Korean? Everywhere. Chinese? I think. There is no tuk-tuk like Philippines here, right? Yeah, yeah. No tuk-tuk, nothing, no tricycle. No tricycle. No jeep. Only taxis. And pure weather. Yeah, pure weather and clean. एंड काफ़ी अच्छा है मतलब कि मज़ा आता है यहाँ पर घूमने में और हम अभी गलियों में घूम रहे हैं सड़कों के किनारे घूम रहे हैं तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको कुछ अगर इंटरेस्टिंग आता है तो तब तक मैं कैमरा ऑफ कर रहा हूँ क्योंकि बैटरी कैमरे की कम है अभी और मैं इसको
वेस्ट नहीं करना चाहता, अच्छी चीज़ें शूट करेंगे, अच्छी चीज़ें दिखाएंगे आपको, जो भी इंटरेस्टिंग चीज़ें होंगी वो मैं बताता रहूँगा। तो ये नाइट व्यू है सिंगापुर की सड़कों का, हाँ। और हमारा होटल पीछे की तरफ है, अपोजिट साइड, हम थोड़ा उधर जा रहे हैं अभी, देखते हैं, हम ऐसे ही घूम रहे हैं बस आसपास कि क्या कुछ है यहाँ पर। ये कुछ बिल्डिंग्स हैं, अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी। Where should we go now? Go back to the hotel? Can you see the hotel? We didn't go that side. My brother? I want to change the hotel. Mm-hmm. I just like it. इंडियंस यहाँ भर भर के हैं, इंडियन बहुत सारे हैं, पंजाबी भी हैं और सरदार, हिंदू, सिख सब हैं यहाँ पर। दिस इज ओस्टा ट्रिपएडवाइजर। Where he went? अच्छा। और ये गलियारे हैं, गलियारे। सिंगापुर की गली है ये, देखो। There is no free water in the streets, but in India you can find free water everywhere, right? You have been there. Yeah, I have been there. Water is everywhere. In every restaurant, person. In every restaurant and street side, there will be taps for free water and even cold water. Yeah, exactly. Here the lab is expensive. Yeah, even in Philippines, like I had to pay for water. Like every time I want to drink water, I have to buy a bottle. But it's cheap, cheaper than here. Yeah, it's cheap, but it's not free, right? It's not free. And we are from the country that we used to take like free water. We don't buy a water bottle easily because we can find it anywhere. Like the water. Because we have a humanity. Yeah, thing. Humanity and humanity, yeah. And these guys are only doing business. Only doing business, like no free water and nothing. अभी हम बस अपने होटल के, अपने जो हॉस्टल है उसके चारों तरफ ही घूम रहे हैं, वो ज़्यादा दूर नहीं जा रहे हैं क्योंकि ये भाई भी थका हुआ है और मैं भी थका हुआ हूँ। तो कल तो घूमना बनता ही है, कल उठते ही मैं देखूँगा, निकलूँगा कहीं। हाजी कादिर, ये सारे रेस्टोरेंट्स हैं इधर खाने पीने के लिए। हाँ, इंडियन एवरीवेयर,
it's not just Indian, it's like mixed Indian and Bangladeshi and Pakistan, I think. Yeah. There will be some Pakistani also. But the name is Little India, so maybe the most of the restaurants are Indian. Nice. और देखिए गाइस, ये है सिटी स्क्वायर मॉल। जो अफ्रीका वाले भाई थे वो हॉस्टल में जा चुके हैं। उनको कॉल आया था वहाँ से, उनको कुछ पेमेंट करनी थी, तो मैं ढूंढता ऐसे आया हूँ यहाँ पर घूमता हुआ। मुझे कुछ ख़रीदना है, तो देखता हूँ यहाँ से कुछ मिलता है क्या मुझे, और साथ ही साथ आपको दिखा भी देता हूँ कि कैसा है ये सिटी स्क्वायर मॉल। कोई भी टेक से रिलेटेड प्रोडक्ट लेना हो तो आप स्टार्टिंग में ही देख सकते हैं यहाँ पे। फूड रिपब्लिक, यहाँ से कपड़े वगैरह ख़रीद सकते हैं, शूज़ वगैरह। मॉल में जो सभी मॉल में होता है यहाँ भी वही है, आपको पता ही है। बस ये सिंगापुर का मॉल है, और इससे पहले मैंने जो आपको आपने जो वीडियोस देखी होंगी वो फिलीपींस के मॉल थे। पिज़्ज़ा हट, इधर पिज़्ज़ा हट है, अगर आपको पिज़्ज़ा वगैरह अच्छा लगता है तो। ओ, ये दूसरी तरफ की क्रॉसिंग आ गई रोड, इधर से आप बाहर निकल सकते हो। और यहाँ से आप पूरी जो है लिस्ट चेक कर सकते हो किस फ्लोर पे क्या है, अगर आपको देखना है तो। और मुझे कुछ सामान ख़रीदना है, मैं वो सामान खरीद के बाकी जाते हुए आपको दिखाता हूँ। So till then you guys wait. और काफ़ी सारे आउटलेट अभी बंद हो रहे हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया है, और सिर्फ खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो ओपन हैं। जो शॉप्स हैं या रिजॉर्ट हैं, रेस्टोरेंट हैं, वो खुले हुए हैं, बाकी सब बंद हो रहा है धीरे धीरे। तो गाइस, कैमरे की बैटरी बिल्कुल डाउन हो चुकी है, ब्लिंक कर रही है, ये कभी भी बंद हो सकता है एनी टाइम।
तो अगर ये बंद होता है तो इसके बाद मैं जो वीडियो बनाऊंगा वो इसमें एडिट कर दूंगा या आपको बता दूंगा कि इसके बाद मैंने जो भी किया इसके बाद का पार्ट जो होंगे तो वो आगे आराम से मैं कल सुबह जो बनाऊंगा वीडियो वो अलग से आएंगे। और ये देखिए शॉप क्लोज कर दी गई है, नो मोर कस्टमर। तो चलिए मिलते हैं कल सुबह, टिल देन बाय बाय गाइस, सी यू।